मैंने आजियो से मेरे 5 साल के बच्चे के लिए जॉगर एंड ट्राउज़र मंगवाया है। ये है स्टाइलिश जॉगर। इसका फैब्रिक काफ़ी सॉफ्ट है। और ये है एलन सोली का बॉयज़ स्ट्रेट फिट ट्राउज़र। ये जॉगर्स का कपड़ा काफ़ी सॉफ्ट है और इसका फिटिंग भी एडजस्टेबल है। ये काफ़ी स्टाइलिश दिख रहा है और इसकी स्ट्रेट फिट डिज़ाइन इसे स्मार्ट और क्लासी लुक देता है। इसकी क्वालिटी प्रीमियम है